तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो आपने दूसरे यूट्यूबरों से, मैं नाम नहीं लूँगा, दूसरे यूट्यूबरों से जो आपने फेक न्यूज़ सुनी है कि बैड प्लेयर्स को रिपोर्ट करने पे 500 रोबक्स मिलते हैं, ये पूरा झूठ है। रोब्लॉक्स ने, आप रोब्लॉक्स के ऑफिशियल अकाउंट पे जाएंगे तो उन लोगों ने खुद बताया है कि ये बिल्कुल झूठ है, ये कुछ भी नहीं है। अगर ये रियल होता मैं तो खुद के अकाउंट पे रिपोर्ट मार देता।